दोस्तों इस समय हम अम्बाला कैंट टांगरी रिवर पर हैं और आप देख सकते हैं एक साथ ही इतना ज़्यादा पानी आ चुका है टांगरी में। और सुबह अलर्ट का मैसेज दे दिया गया था सभी को कि टांगरी में पानी छूटने वाला है। और आप उसके बाद देख सकते हैं कि कितने लोगों की भीड़ यहाँ इकट्ठा हो गई है और अभी बोला गया है कि और अधिक पानी आने की संभावना है।